हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग के बारे में। इसे शॉर्ट फॉर्म में हम ईडीएम भी बोल देते हैं। इस वीडियो में हम बेसिक प्रिंसिपल के बारे में बात करेंगे, मैकेनिज्म ऑफ मटेरियल रिमूवल के बारे में बात करेंगे, बेसिक सेटअप देखेंगे, एप्लीकेशन, एडवांटेज और डिसएडवांटेज को स्टडी करेंगे। ओके, सबसे पहले हम इसकी बेसिक टर्म्स के बारे में स्टडी कर लेते हैं। ईडीएम आल्सो नोन एज स्पार्क और डिस्चार्ज मशीनिंग। ओके, जो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग है ये एक थर्मल मटेरियल रिमूवर प्रोसेस है। इसमें हीट एनर्जी की वजह से वर्क पीस से मटेरियल रिमूव होता है। ओके, EDM is advanced machining process or non-conventional machining process used for machining of materials which cannot be machined with conventional machining processes. Okay, only electrically conductive or semi-conductive materials are machined with electric discharge machining irrespective of hardness or toughness. Material कितना भी hard हो, tough हो, एक उसमें कंडीशन होनी चाहिए कि वो इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव होना चाहिए, उसी की ही ईडीएम से मशीनिंग होती है। अगर मटेरियल इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव नहीं है तो उसकी मशीनिंग नहीं हो सकती विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज मशीनिंग। इन इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग रेप्लिका ऑफ टूल इज जनरेटेड ऑन दी वर्कपीस, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। अभी हम बात करते हैं बेसिक प्रिंसिपल ऑफ ईडीएम। इसमें मटेरियल किस मैकेनिज्म से मटेरियल रिमूव होता है उसके बारे में मैं आगे बताता हूँ। बेसिक प्रिंसिपल पहले आप समझ लें। इसमें एक टूल होता है जिसे हम नेगेटिव सप्लाई से कनेक्ट करेंगे और वर्कपीस को हम पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट करेंगे ऑफ डीसी सिस्टम। डीसी सप्लाई इसलिए यूज करते हैं क्योंकि डीसी में पोलैरिटी चेंज नहीं होती। अगर हम एसी सप्लाई यूज करेंगे तो उसमें पोलैरिटी ऑटोमेटिकली चेंज होती रहती है, इसलिए हम डीसी सप्लाई सिस्टम यूज करते हैं। ये है डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड। हमने वर्कपीस और टूल को डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड में डिप कर दिया है। ओके, ड्यूरिंग द प्रोसेस ये डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड फ्लो भी करेगा बिटवीन टूल एंड वर्क। जो ये गैप है इसमें से डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड फ्लो भी करेगा। जब हम डीसी सप्लाई प्रोवाइड करेंगे टूल एंड वर्कपीस को तो क्या होगा, ये जो डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड है ये है नॉन कंडक्टिव फ्लूइड, जिसकी वजह से जब हम सप्लाई देंगे डीसी सप्लाई तो एक सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाएगा क्योंकि ये है नॉन कंडक्टिव फ्लूइड। तो क्या होगा, ये जो गैप है बिटवीन टूल एंड वर्कपीस ये बहुत ही स्मॉल होता है, अप्रोक्सीमेटली होता है 0.2 mm, जिसकी वजह से जो इलेक्ट्रॉन है वर्कपीस से टूल से नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ फ्लो करना स्टार्ट हो जाते हैं। जो इलेक्ट्रॉन है स्मॉल गैप से फ्लो करना स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे वेल्डिंग में होता था, आर्क वेल्डिंग में फ्लो करना स्टार्ट हो जाते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन फ्लो करते हैं इसे हमने क्या नाम दिया है, स्पार्क। इस स्पार्क की वजह से इस रीजन में हीट प्रोड्यूस होती है जिसकी वजह से वर्कपीस मेल्ट हो जाता है। ये वर्कपीस मेल्ट हो जाएगा। ये जो वर्कपीस से मटेरियल जो मेल्ट हुआ है इसे रिमूव कर दिया जाएगा विद द हेल्प ऑफ डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड। जैसे मैंने आपको पहले बता दिया, डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड कंटिन्यूअसली फ्लो करेगा जिसकी वजह से डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड इस रिमूव्ड मटेरियल को कैरी वे कर लेगा ड्यूरिंग द प्रोसेस। ओके, ये था बेसिक प्रिंसिपल। इसमें हीट एनर्जी की वजह से वर्कपीस से मटेरियल रिमूव होता है। ओके, अभी मैं आपको बताता हूं मैकेनिज्म ऑफ मटेरियल रिमूवल इन ईडीएम। फर्स्ट फेज में क्या होता है, इग्निशन फेज इसे हम बोल देते हैं। फर्स्ट फेज में जैसे मैंने आपको बता दिया स्पार्क जनरेट होगी, इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहे हैं जिसे हम बोलते हैं स्पार्क। सेकेंड फेज में क्या होगा, फॉर्मेशन ऑफ प्लाज्मा चैनल सराउंडेड बाय वेपर बबल्स। ये जो स्पार्क जनरेट हुई है इसकी वजह से टेम्परेचर राइज होगा जिसकी वजह से प्लाज्मा चैनल्स बनेंगे। ये है प्लाज्मा चैनल्स, और जो प्लाज्मा चैनल्स हैं ये सराउंड कर लेंगे वेपर बबल्स। वेपर बबल्स जो हैं इस प्लाज्मा चैनल को कवर कर लेंगे। ये वेपर बबल्स कौन से हैं, जो हम डाइइलेक्ट्रिक फ्लूइड इसमें यूज करते हैं, वो इतना टेम्परेचर राइज हो जाएगा उसके वेपर बबल बन जाएंगे और ये वेपर बबल्स प्लाज्मा चैनल को सराउंड कर लेंगे सेकंड फेज में। थर्ड फेज में क्या होता है, सेकंड फेज इज मेंटेन्ड फॉर अ स्मॉल इंटरवल ऑफ टाइम। सेकंड फेज को थर्ड फेज में स्मॉल इंटरवल ऑफ टाइम के लिए मेंटेन किया जाता है। फोर्थ फेज में क्या होता है, हम इलेक्ट्रिक सप्लाई को टर्न ऑफ कर देते हैं जिसकी वजह से ये प्लाज्मा चैनल्स ब्रेकअप हो जाते हैं। जब प्लाज्मा चैनल ब्रेकअप होते हैं तो इस
वर्क पीस से मटेरियल मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है। जब वर्क पीस से मटेरियल मेल्ट होगा तो हम डाइलेक्ट्रिकल फ्लूइड को यहाँ से पास आउट कराते हैं। जब डाइलेक्ट्रिकल फ्लूइड क्या करेगा, इस रिमूव्ड और मेल्ट मटेरियल को कैरी वे कर देगा इस रीजन से। ओके, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग में जो हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई है ये कॉन्टिन्यूसली प्रोवाइड नहीं करते, ये हम पल्स मोड में प्रोवाइड करते हैं, जिसकी वजह से प्लाज्मा चैनल्स ब्रेक डाउन होते हैं, जिसकी वजह से फिर वर्कपीस से मटेरियल मेल्ट होता है। ओके, ये तो था एक मैकेनिज्म। एक मटेरियल इससे ऐसे भी मेल्ट होता है जब ये वेपर बबल्स ऑफ डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड, ये वेपर बबल्स हैं डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड के, जब ये बस्ट होते हैं, जब ये बस्ट होंगे तो वर्क पीस से मटेरियल रिमूव करेंगे, इसकी वजह से भी वर्क पीस से मटेरियल रिमूव होता है। ये थे टू मेन मैकेनिज्म जिसकी वजह से वर्क पीस से मटेरियल रिमूव होता है इन इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग। अभी मैं आपको बताता हूं जो हम डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड यूज करते हैं उसके फंक्शन और उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में। अभी हम बात करते हैं फंक्शन ऑफ डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड। इसे हम नॉन कंडक्टिव फ्लूइड भी बोलते हैं क्योंकि इसे करंट पास नहीं होता। फर्स्ट इसका फंक्शन है फ्लशेस अवे द रिमूव्ड मटेरियल, जो मेल्ट हुआ है मटेरियल उसे फ्लश अवे करना, जैसे मैंने आपको बता दिया। कूल दी वर्क पीस एंड टूल, ड्यूरिंग द प्रोसेस हीट प्रोड्यूस होगी तो इसका नेक्स्ट फंक्शन है वर्क पीस को और टूल को कूल करना। ओके, एक इसका और फंक्शन है डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड एक नॉन कंडक्टिव फ्लूइड है जिसकी वजह से एक सर्किट कंप्लीट नहीं हो पाता, इसकी वजह से ही स्पार्क जनरेट होती है बिटवीन टूल एंड वर्क। ओके, जो हम डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड यूज करते हैं मोस्टली यूज किया जाता है ट्रांसफॉर्मर ऑयल, डीआयोनाइज्ड वाटर, सिलिकॉन बेस्ड ऑयल, और भी कई डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड्स होंगे, मेनली ये यूज किए जाते हैं। ओके, अभी हम बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड। इसकी कौन कौन सी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। इट शुड हैव लो विस्कोसिटी, इसकी लो विस्कोसिटी होनी चाहिए क्योंकि इसने जो रिमूव्ड मटेरियल हुआ है उसे कैरी वे करना है। अगर इसकी लो विस्कोसिटी होगी तभी तो ये डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड चिप्स को इजिली रिमूव करेगा और रिमूव्ड मटेरियल को इजिली रिमूव करेगा। लो टॉक्सिक गैसेस डेवलप्ड। ओके, इट शुड हैव हाई फ्लैश पॉइंट, इजिली वेरिएबल। ये थी प्रॉपर्टीज ऑफ डाइलेक्ट्रिक। अभी मैं आपको एक और बात बता देना चाहता हूं, ये जो हमारे पास टूल है इसका रेप्लिका जनरेट होता है वर्कपीस के ऊपर, इसलिए टूल एक मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसकी प्रॉपर्टी होती है टूल इजिली मशीनेबल होना चाहिए। मान लीजिए वर्कपीस पर हमें ऐसी कैविटी चाहिए तो हम क्या करेंगे, टूल को इस तरह से मशीन कर लेंगे, इसलिए मैंने बोला टूल इजिली मशीनेबल होना चाहिए। टूल का बेसिकली मटेरियल होता है ब्रास, कॉपर एंड स्टेनलेस स्टील। ओके, और टूल का मटेरियल टफ होना चाहिए क्योंकि फ्लूइड है जो फ्लो करता है ड्यूरिंग द प्रोसेस वो इसके ऊपर प्रेशर एक्सर्ट करेगा। टू रेजिस्ट द फ्लूइड प्रेशर टूल शुड बी टफ, इसलिए मैंने आपको बोला टूल शुड बी टफ होना चाहिए टू रेजिस्ट द फ्लूइड प्रेशर। ओके, टूल शुड बी कंडक्टिव होना चाहिए, अगर टूल कंडक्टिव होगा तभी तो इससे करंट फ्लो होगा, तभी तो स्पार्क प्रोड्यूस होगी। ओके, इसमें एक सोचने वाली बात है, जो हम इसमें टूल यूज कर रहे हैं, कॉपर का यूज कर रहे हैं, वो एक सॉफ्ट मटेरियल है और इसे हम मशीन करने के लिए हार्ड मटेरियल की मशीनिंग के लिए यूज कर रहे हैं। ये है खासियत नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग प्रोसेस की, क्योंकि इसमें टूल और वर्कपीस के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्ट नहीं होता। थर्ड मीडियम जो मशीनिंग प्रोसेस के लिए मेन रोल प्ले करता है। ओके, अभी हम ईडीएम के बेसिक सेटअप के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें क्या होता है, एक कंटेनर होता है जिसमें वर्कपीस और टूल को रखा जाता है और एक स्मॉल गैप मेंटेन किया जाता है बिटवीन टूल एंड वर्क। टूल और वर्क के बीच में स्मॉल गैप मेंटेन करने के लिए यहाँ पर एक सर्वो मैकेनिज्म यूज किया जाता है, सर्वो मैकेनिज्म यूज किया जाता है जो कि टूल और वर्क के बीच में एक स्मॉल गैप मेंटेन किया जाता है। अप्रोक्सीमेटली बात करें ये गैप होता है 0.2 mm। ओके, ये है डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड जो कि कॉन्टिन्यूसली पंप किया जाता है विद द हेल्प ऑफ दिस पंप। ओके, इसे हमने टूल को हमने नेगेटिव टर्मिनल के साथ और वर्कपीस को पॉजिटिव टर्मिनल के साथ ऑफ डीसी सप्लाई हमने कनेक्ट किया होता है
ओके, ड्यूरिंग प्रोसेस क्या होगा, जो पंप है ये कॉन्टिन्यूसली डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड सप्लाई करेगा बिटवीन टूल एंड वर्क, ठीक है, यहां से कॉन्टिन्यूसली सप्लाई करेगा पंप। जैसे मैंने आपको बता दिया पहले वर्किंग प्रिंसिपल, जैसे मैंने आपको बेसिक प्रिंसिपल बताया, जब हम स्मॉल गैप मेंटेन करेंगे स्पार्क प्रोड्यूस होगी जिसकी वजह से मटेरियल मूव होगा और जो डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड है इस रिमूव्ड और मेल्ट मटेरियल को कैरी अवे कर लेगा। ओके, जो कैरी अवे मटेरियल है अभी हमने इसे फिल्टर भी करना है, इसलिए इसे यहाँ पर फिल्टर लगाया गया है, जो कि जो रिमूव्ड मटेरियल है उसे पंप में नहीं जाने देगा। अगर रिमूव्ड मटेरियल पंप में जाएगा तो पंप खराब होने के चांस बढ़ जाएंगे। ओके, जो जहां से डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड प्रोवाइड किया जाता है, जैसे मैंने आपको पहले बताया मैकेनिज्म मटेरियल मूवल में, सबसे पहले हम इलेक्ट्रिकल सप्लाई को क्लोज करते हैं जिसकी वजह से प्लाज्मा चैनल ब्रेक होते हैं तो मटेरियल मूव होता है। उस समय हम डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड को पंप करते हैं और फिर डाइलेक्ट्रिक फ्लूइड उस रिमूव्ड मटेरियल को कैरी अवे करता है। इसी तरह से साइकिल कंप्लीट होता रहता है और हम स्मॉल गैप मेंटेन करते हैं ड्यूरिंग द प्रोसेस बिटवीन टूल एंड वर्क with the help of servo mechanism। ये था बेसिक सेटअप ऑफ इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीनिंग। अभी हम बात करते हैं एडवांटेज एंड